सर्दियों का मौसम में खांसी सर्दी ज़्यादा दिखाई देता है। हर दिन इससे आप परेशानी है। जितना दवाई सिरप खाने से भी खांसी ठीक नहीं होता है, तो इसलिए आप कुछ ऐसा रेमेडी अपनाइए जो आपका पुरानी खांसी को सर्दी को भी ठीक कर सकता है। तो ये नुस्खा को बनाने के लिए हम कुछ घरेलू चीज़ों को ले सकते हैं। तो इसको किस तरह बनाना है और इसको कितना लेना है और किस टाइम पर इसको खाना है, तो इसको जानने के लिए आप वीडियो को पूरी तरह से देखिए, स्किप मत कीजिए। तो आइए इसको तैयार करेंगे। तो ये नुस्खा को बनाने के लिए आप काला मिर्ची को ले लीजिए। इसमें विटामिन ए, विटामिन सी, विटामिन के, नियासिन, सोडियम, पोटासियम मिलता है। तो ये सर्दी खांसी जुकाम को ठीक करने के लिए मदद करेगा। तो इससे 8-10 लेके उसको अच्छा तरह से पाउडर बना दीजिए। तो काला मिर्ची में ऐसा तत्व पाया जाता है जो सर्दी खांसी और वायरल इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए मदद कर सकता है। तो इसको पाउडर बनाने के बाद उसको एक बाउल में निकाल दीजिए। तो काला मिर्ची में ऐसा तत्व पाया जाता है जो आपका सभी प्रकार इन्फेक्शन से ठीक करने के लिए मदद कर सकेगा। तो ये भी पाचन शक्ति को सुधार लाने के लिए भी मदद करेगा। तो उसके बाद आप अदरक को ले लीजिए। तो 25 ग्राम अदरक ले लीजिए। अदरक में विटामिन ए, विटामिन डी, आयरन, जिंक और कैल्शियम जैसे पोषक तत्व पाया जाता है। तो अदरक का छिलक निकाल के उसको छोटा छोटा करके कटिंग कर दीजिए। इसको अच्छा तरह से कूट के उसका रस निकाल दीजिए। तो अदरक को सेवन करने से बीमारियां दूर हो जाता है। तो इसको सेवन करने से खांसी सर्दी और वायरल इन्फेक्शन भी ठीक हो सकता है। तो ये हो गया। उसका रस अच्छा तरह से एक बाउल में निकाल दीजिए। तो अदरक को आप रोज़ आपका खाना में शामिल कीजिए। ये आपका सभी प्रकार इन्फेक्शन, वायरल इन्फेक्शन और सर्दी खांसी का जो इन्फेक्शन आप लोगों को होता है, तो उससे बचने के लिए आप लोगों को ये मदद करेगा। तो उसका रस अच्छा तरह से निकाल दीजिए। तो अदरक में ऐसा तत्व पाया जाता है जो वायरल इन्फेक्शन, सर्दी खांसी को ठीक करने के लिए मदद कर सकेगा। तो ये तरीका एक नेचुरल तरीका है। ये आपका शरीर का ऊपर में कुछ साइड इफेक्ट नहीं पकाएगा। तो देखिए ये रस कितना अच्छा तरह से निकल आता है। तो आप उसको लेके ये तरीका बनाइए। तो अदरक का रस रेडी हो गया। तो आप जो बाउल में काला मिर्ची का पाउडर रखा है उसमें अदरक का रस से 2 चम्मच लेके उसमें डाल दीजिए। तो वो दोनों को अच्छा तरह से मिक्स कर दीजिए। तो अदरक का रस और काला मिर्ची का पाउडर, ये दोनों का मिश्रण आपका सर्दी खांसी को ठीक करने के लिए मदद करेगा। उसके बाद शहद को ले लीजिए। इसमें विटामिन, खनिज और अमीनो अम्ल भी पाया जाता है। ये जैसा औषध का तरह काम करता है। तो इससे 1 चम्मच लेके वो बाउल में डाल दीजिए। इसका सेवन करने से भी खांसी सर्दी ठीक हो सकता है। तो शहद में ऐसा तत्व पाया जाता है आपका सभी प्रकार इन्फेक्शन से बचने के लिए ये भी मदद करेगा। तो वो तीनों को अच्छा तरह से मिक्स कर दीजिए। तो किससे कितना लिया आप लोगों को मालूम हो गया। तो इसको कैसे सेवन करेंगे मैं आप लोगों को बताऊंगा। इसको सुबह खाली पेट में 1 चम्मच ले लीजिए। तो इसको कुछ दिन खाने से आपका जो इन्फेक्शन वाला खांसी और सर्दी जुकाम से आप लोगों को राहत देगा। तो आप लोग ये तरीका को अपनाइए। तो खांसी सर्दी और सभी प्रकार इन्फेक्शन से राहत पाइए। तो मेरा वीडियो पसंद आएगा तो एक लाइक, एक शेयर, एक सब्सक्राइब कर दीजिए, एक कमेंट भी दीजिए।